हाय एवरीवन दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए यहाँ पर इलिका कंपनी का जो किचन चिमनी होता है, मैं यहाँ पर रिपेयर करने के लिए आया हूँ दोस्तों। और देख सकते हो यहाँ पर जो है बहुत डर्टी हो चुकी है और इसके स्विच जो है वो अच्छे तरीके से यहाँ पर काम नहीं कर रहे हैं। बट कस्टमर ने कहा है इसे सर्विस नहीं करना है और इसको रिपेयर करने से पहले पूरी तरीके से हम चेक करेंगे। बट यहाँ पर ये जो है अच्छे तरीके से स्विच वर्क नहीं कर रहे। इसका जो मोटर है वो अंदर घसने का आवाज़ आ रहा है और इसके लाइट जो है यहाँ पर प्रॉपर वर्क कर रहे हैं दोस्तों। तो इसको निकालने के लिए इसका जो ऊपर का डक्ट है और सामने का जो ग्लास है वो ग्लास यहाँ पर प्रॉपर निकालना पड़ेगा। उसके पहले चेक कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैंने इसको चेक कर लिया दोस्तों। आपने भी कभी भी किसी कस्टमर के घर पे जाएंगे तो आपने उस चिमनी हो या फिर कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस हो उसको पहले प्रॉपर चेक करना बहुत ज़रूरी है, वरना कोई दिक्कत बन सकती है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये जो डक्ट है, ये डक्ट वाला पाइप जो है ऊपर का, इसको आपने फ्लैप के पास से ये जो टेपिंग लगी है इसको हटा लेना है और इसको यहाँ पर स्क्रू खोलने के बाद में इसको साइड में कर देना है, तभी ये निकलेगा। तो ऊपर का मैंने सेफ्टी कवर खोल दिया है जो गार्ड होता है। अभी इसको भी यहाँ से मैं आउट कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने इसको प्रॉपर खोल दिया है। उसके बाद में ये ग्लास को अपने यहाँ से हटा देना है और ग्लास को बहुत ही सावधानी पूर्वक रखना है। उसके अंदर एक फ़िल्टर लगा होता है जो कि आपको बताया है, यहाँ पर एक फ़िल्टर होता है ये लॉक में फंसा हुआ। यहाँ से पुश करोगे तो फ़िल्टर भी निकल जाएगा, तो आपको काम करने में यहाँ पर बहुत ही अच्छे से हेल्प होंगी। अब ये जो मोटर है, ये मोटर को निकालने के पहले ये फ्लैप निकालना पड़ेगा ऊपर का। और ये देखिए ये इसका फ़िल्टर है दोस्तों। इस फिल्टर को यहाँ पर बाद में लगाएंगे और पहले खोलना है। तो मैंने यहाँ पर पहले खोल दिया है दोस्तों। अब देखिए इसका ऊपर का जो बेस है, फ्लैप है, मोटर है, उसको यहाँ पर मैंने खोल दिया है और सप्लाई देकर यहाँ पर इसको चला दिया है। तो देखिए चलाने के बाद में इस मोटर में जो है किस तरीके से आवाज़ आ रही है, ये आवाज़ मोटर के जो बूस्ट शाफ्ट होती है उसकी है। कई साल हो जाने के बाद में जब हम इसको प्रॉपर सर्विसिंग नहीं करती है तो इसके अंदर जो ऑयल चिपचिपापन होता है वो मोटर को जाम कर देता है और उसी जाम कंडीशन में जो मोटर यहाँ पर चलती रहती है, जिसके कारण इसके जो बुश है वो यहाँ पर सॉफ्ट घस जाते हैं और जो ये मैग्नेट है ये कॉइल से पकड़ जाता है, जिसके कारण ये प्रॉपर घूमती नहीं है और अंदर जो मैग्नेट रोटर से यहाँ पर घसते रहता है, जिसके कारण ये जाम हो जाती है। और इसको अगर आप इस तरीके से धक्का दे के चलाओगे तो इसमें घसने की खसखस सी आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए आपने एक तो न्यू मोटर डलवाना है या फिर इसके बूस्ट शाफ्ट चेंज कर देना है। अगर इस प्रॉब्लम से आप बचना चाहते हो तो आपने प्रॉपर इसकी टाइम पर सर्विसिंग कराना बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आपने चीज़ ले ली और लगा दी उसको यहाँ पर लाइफ टाइम चलेगा, तो ऐसा नहीं होता है। इंसानों को भी जब बीमार होते हैं तो दवाखाने में जाना पड़ता है, उसी तरीके से मशीनों का भी होता है। इनको यहाँ पर समय समय पर सर्विसिंग कराना बहुत ही ज़रूरी है, तो आगे चल कर ये इस तरीके से दिक्कत नहीं करते हैं। तो अभी यहाँ पर मोटर रिप्लेस का मैंने कस्टमर को बता दिया है। बस कस्टमर ने कहा है मैं इसको रिपेयर करके लेके आता हूँ और उसे आप उसी तरीके से फिट कर दो। तो इसमें हमारा कोई यहाँ पर काम जो है वो नहीं बनने वाला है। तो चलिए अब इसको जो कस्टमर जब रिप्लेस करके देंगे तभी हम लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से तो ये फ्री चल रही है, बट इसके अंदर जब सप्लाई आता है तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड जब बनती है तो ये पकड़ लेता है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर प्रॉब्लम कर रहा है। इस प्रॉब्लम से आपको बचना है तो मेरा जो सजेशन है, मैं कहूँगा मार्केट में तो इसके जो बूस्ट शाफ्ट है वो नहीं मिलते। अगर मिलते भी है तो वो उससे आपको लाइफ नहीं मिलेंगी। इससे बेटर है आप इस प्रॉब्लम से बचें, तो इसके लिए अपनी न्यू ही मोटर इसमें लगाना है। आप अगर इस इतनी महंगी चिमनी परचेस करके लगा रहे हो तो उसको जो है आपने इतना खर्चा करना तो यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर इसकी जो ग्लास है, ये ग्लास भी बहुत ही ऑयल से भर चुके हैं और ये डक्ट जो है मोटर का पूरा है, यहाँ से जो है आपको दिख रहा होगा पूरी तरीके से ये भर चुका है। इसको अगर सर्विस नहीं कराओगे तो नेक्स्ट टाइम में जो आप मोटर डालोगे वो भी मोटर यहाँ पर इसी तरीके से दिक्कत करेंगी। तो कस्टमर का कहना है हम घर पर ही सर्विस करेंगे, लेकिन इसकी जो प्रॉपर मास्टर सर्विसिंग होती है वो इन्होंने नहीं करी है, जिसके कारण ये दिक्कत आई है। तो मेरे चैनल पर आपको हर किस्म की चिमनी, इलेक्ट्रिक जितने भी अप्लायंस है, एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, इन सभी के जो वीडियो है रिपेयरिंग से लेकर खोलने से लेकर फिट करने तक और इनके जो सिंपल ट्रिक्स है किस तरीके से इनको रिपेयर करते हैं वो सब कुछ मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये दो नट लगे होते हैं 6 को, ये 6 नंबर के नट को आप खोल के इसकी जो मोटर है उसको डिसमेंटल कर सकते हो और मोटर आप रिप्लेस कर सकते हो। हम यहाँ पर मोटर को जो है वह रिप्लेस नहीं करने वाले हैं। इसी मोटर को कस्टमर को दे देंगे, जब वो रिपेयर करके लेकर आएंगे तो इसी तरीके से हम लगाएंगे। बट मैं दावे के साथ यहाँ पर कह सकता हूँ ये मोटर यहाँ पर रिपेयर करने के बाद 2 दिन भी नहीं चलने वाली है। इसका जो मोटर जो हम इसमें रिप्लेस करेंगे उसकी भी आपको वीडियो दूंगा। देखिए अभी जो है इसकी मोटर यहाँ पर कस्टमर ने मुझे रिपेयर करके लाकर दी है और देखिए इसको मुझे तो नहीं लगता है बूस्ट शाफ्ट उसने जो कस्टमर ने दिया था जिसे उस टेक्नीशियन भाई ने इसे रिपेयर किया होगा, क्योंकि इसका सामान ही नहीं मिलता है।
क्योंकि ये चिमनी के जो प्रोडक्ट होते हैं, इनके पार्ट होते हैं, ये मिलना काफ़ी क्रिटिकल होता है। हम टेक्नीशियन को भी ये बड़ी दिक्कत से मिलते हैं। तो मुझे नहीं लगता उसने रिपेयर किया, उसने इसके ऊपर जो है WD-40 या फिर कोई भी केमिकल डालकर यहाँ पर इसको वॉश करके दिया है और सर्विसिंग भी अच्छी तरीके से नहीं की है। सर्विसिंग तो कस्टमर ने घर पे ही की है, सफाई इसकी जो है। तो हम जो है कैसी सर्विसिंग करते हैं वो मेरे चैनल पर अलग अलग वीडियो दिए हैं। चिमनी के 40 सेंटीमीटर से लेकर 105 यानी 105 सेंटीमीटर तक मैंने यहाँ पर सर्विसिंग की वीडियो दी है। अभी मैंने जो है मोटर यहाँ पर अच्छी तरीके से फिट कर लेना है और जिस तरीके से हमने इसे खोला था उसी तरीके से जो इसका डक्ट है, जो इसका डक्ट पाइप है और जो इसकी वायरिंग है यहाँ पर आपने प्रॉपर करनी है। इसकी जो लाइन है यहाँ पर बंद नहीं हो रही थी, जिसके कारण चालू लाइन में ही इसके जो कनेक्शन है यहाँ पर मैंने निकाले है और इसको डिस्कनेक्ट करके मोटर को यहाँ पर बाहर निकाल दिया है। और यहाँ पर मोटर को चलाने के लिए आपने जो है इसके सॉकेट को लगा देना है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर चलाकर बता दिया है। और ये जो लाइन का डायरेक्ट वायर दिख रहा है यहाँ पर, ये जो रेड कलर का कनेक्टर, उसको आपने ये जो MOB दिख रहा है फ्यूज़, इसके साइड में लगा देना है। तो अभी इसको मैंने यहाँ पर निकाल के रखा है और ये जो है मोटर का यहाँ पर सॉकेट है, तो इसको आप लगाओगे तो मोटर यहाँ पर चालू हो जाएगी। तो आपने जब भी इसे चेक करना है तो पहले मोटर लगाकर चेक करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है मोटर रिपेयरिंग करके लाने के बाद में सॉकेट को लगा दिया है और जो बिजली का सॉकेट है उसको भी यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। अभी हम इसे पावर ऑन करके देखते हैं मोटर में आवाज़ आती है या नहीं। तो देखिए दोस्तों, अभी हम यहाँ पर पावर ऑन कर लेते हैं, चिमनी का स्विच जो ऊपर का दबा देते हैं तो यहाँ पर मोटर जो है चलने लगी है। बट यहाँ पर इसके अंदर से जो आवाज़ है वो यहाँ पर आवाज़ जैसी की वैसी ही आ रही है, यानी कि इसका जो प्रॉपर काम है वो यहाँ पर नहीं हुआ है दोस्तों। तो ये मोटर दोबारा खुल सकती है, ऐसा मैं यहाँ पर दावे के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि इसमें जो रिपेयरिंग का काम था वो अच्छे तरीके से नहीं हुआ है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से इस मोटर को आप निकाल कर लगा भी सकते हो, रिपेयर भी कर सकते हो, चाहो तो नहीं भी डलवा सकते हो। देखिए अभी इसको फटाफट से हम यहाँ पर पैक कर देंगे और कस्टमर से जो सर्विस चार्ज है वो तो हमने पहले ही लिया था। अभी देखिए यहाँ पर इसमें जो है आपको यहाँ पर मोटर की जो स्पीड है वो यहाँ पर मैं अप एंड डाउन यानी कि 3 स्पीड में जब चला रहा हूँ तो आवाज़ आ रही है। और इसको आपने जब भी फिटिंग करके दी तो इसकी जो प्रॉपर आपने जैसे पहले इसको चेक किया था उसको सभी तरीके से आपने चेक करना है। इसके लाइट, इसका जो ये तो फ्लैप यानी कि ये तो जो हाइड्रोलिक होती है वो चिमनी नहीं है, ये इसका फ्लैप जो है मैग्नेटिक है, ऊपर उठाना होता है अपने को तभी ये काम करता है। और जो मोटर है वो भी यहाँ पर मैंने चेक कर लिया, प्रॉपर सभी कनेक्शन कर दिए। अभी इसका फ्लैप जो ऊपर का उसको हम लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मोटर के जो ऊपर का कवर है उसको मैंने यहाँ पर अच्छी तरीके से स्क्रू के अंदर फंसा लेना है। जैसे कि यहाँ पर आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, सभी साइड से जितने भी स्क्रू है उन सभी स्क्रूओं को यहाँ पर अपने अच्छी तरीके से लगाना है और ब्लोर को यहाँ पर अच्छी तरीके से टाइट करना है। ज़्यादातर है इस जो चिमनी है, इस चिमनी में ब्लोर के वाइब्रेशन से और मोटर की प्रॉपर फिटिंग ना होने के कारण चिमनी में अक्सर जो है वाइब्रेशन का कारण बनता है, जिसके कारण कस्टमर को जो यहाँ पर जब भी वो कुकिंग करता है तो बहुत दिक्कत होती है। तो उससे बचने के लिए अपने यहाँ पर इसको प्रॉपर फिटिंग करना है ताकि ये प्रॉब्लम ना बने। तो देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से इसके जितने भी स्क्रू थे उनको मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया है और मोटर को यहाँ पर जो है अच्छी तरीके से चिमनी की जो बॉडी है, कैबिनेट है, उसके अंदर अच्छे तरीके से फिक्स कर दिया है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये ऊपर की तरफ जो है हमारा डक्ट का जो फाउंडेशन है वो निकल चुका है और यहाँ पर जो फ्लैप के जो अंदर के फ्लैप होते हैं, जैसे चिमनी को हम चालू करेंगे तो ये ऊपर की ओर आएंगे। तो इनको यहाँ पर मैंने अच्छे तरीके से लगा दिया है। अभी जो ये फ्लैप है, फ्लैप को लगाकर ऊपर का जो फ्लैप का जो पाइप है उसको यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से लगा दूंगा और ऊपर से टेपिंग कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने 4 स्क्रू में जो मोटर है उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। अभी ये जो राउंड वाला शेप है, बेस है जिसके ऊपर पाइप लगता है, डक्ट पाइप, उसको यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ। इसको भी यहाँ पर चूहे ने कतर दिया है तो हम यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से कट करके एडजस्ट कर देंगे और टेपिंग कर देंगे ताकि जो चिमनी का सक्शन वाला जो एयर है वो कहीं से भी लीकेज ना हो। प्रॉपर तरीके से जो चिमनी का पाइप है उसके मदद से वो पूरी तरीके से किचन के जो बाहर निकल जाए। तो देखिए प्रॉपर इसको मैंने फिक्स कर दिया है। यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत जो सफाई का हम ध्यान रखेंगे और अच्छे तरीके से एक बार कस्टमर को क्लीन करके देंगे, प्रॉपर फिक्स करके देंगे, टेपिंग कर देंगे। और जो है ये जो फिल्टर है, ये फिल्टर और ये जो ग्लास है इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से सावधानीपूर्वक फिक्स करेंगे ताकि ये दोबारा निकल कर ना गिरे और ना ही कोई इसमें लूज कनेक्शन रहे। तो यहाँ पर ये लॉक है, इन लॉकों में अभी जो फिल्टर है, फिल्टर को यहाँ पर फिक्स कर देते हैं, उसके बाद में यहाँ पर ग्लास को लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों, फिल्टर को लगाना बहुत ही ईजी है। मोटर को आपने लगा दिया है और इसके जितने भी पेच थे सभी पेचों को यहाँ पर मैंने फिक्स कर दिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर अभी फिल्टर को फिक्स करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने फ़िल्टर को जो है फिक्स कर दिया है और ऊपर का जो पाइप है उस पाइप को यहाँ पर अच्छी तरीके से लगाकर यहाँ पर जो टेपिंग की मदद से इसको ज़रा सा भी मैंने जो है लीकेज नहीं रखा है, वरना यहाँ से जो है ये जो सख्त करेगा
एयर को वो यहाँ से लीक होएगी, तो किचन के बाहर जो है वो धुआं जो होता है वो नहीं जाएगा, तो प्रॉब्लम बनी रहेगी। देखिए यहाँ पर मैंने जो है पूरा फिक्स कर दिया है, डक्ट जो है ऊपर का लगा दिया है, कवर लगा दिया है, ग्लास लगा दिया है, फिल्टर लगा दिया है। अभी हम यहाँ पर चिमनी को प्रॉपर चेक करके कस्टमर को देंगे। तो देखिए चिमनी के नीचे के लाइट जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से जल रहे हैं और जो चिमनी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है, बट इसमें जो है मोटर का आवाज़ यहाँ पर बना है, जो कि बना ही रहेगा। तो जानकारी अगर आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।